आपका नाम? मेरा नाम गुलाम हुसैन है। मंदिरपुरा में क्या लग रहा है इस बार, कांग्रेस बीजेपी या? मंदिरपुरा भाई जी कांग्रेस निकलेगी पक्की। बाकी मैं तो मंगेश का आदमी, मंगेश कामरेड ने जिता के राज्य वो किसाना खातर हर जगह लड़े है, दिन रात आपको खून पसीनो एक करे है, टंकिया पर चढ़े है, धरना दिए है। मैंने जितावांगा हर हमारे काम का मैं फोन के कांग्रेस और कॉमरेड के बीच में आपकी पंचायत की? हाँ हमारे कांग्रेस है और कामरेड ही है। तीसरे नंबर पे कौन जा रहा है? तीसरा नंबर पर मटोरियो जागो। तीसरे नंबर पर। हाँ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ इस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख पाएं हमारी वीडियोस सबसे पहले।